आपका सवाल है, ऐसी कौन सी पक्षी है जो दूध देती है? आपका ऑप्शन है ए कोयल, बी बत्तख, सी प्लैटिप्स, डी तोता। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी प्लैटिप्स। इसी तरह हर रोज रोचक जानकारी जानने के लिए मेरे चैनल ज्ञान रुस्तम को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।